से गुजारिश की जाती है कि अपने रिश्तों में बैठे रहें जब तक प्यारा मुकम्मल तौर पर रुक ना जाए। बराए मेहरबानी अपने रिश्तों पे बैठ जाए। अल्हम्दुलिल्लाह वी डन इट फाइनली। इतनी देर में 6:20 के 9 हुए। अब टाइम पता क्या हो रहा है? पता नहीं क्या हो रहा है। अब हो रहे हैं 6:57। 7 बजे रह गया, 6:20 का हुक्म होता है। चलो जी, मैं पहुंच गई हूँ अल्लाह के घर की सही ज़मीन पे। मुक़द्दस ज़मीन पर मेरे लिए दुआएं करना ढेर सारी, ठीक है? कि बस याद है मैं जो लेके आई हूँ। आमीन। चलो जी, ओके, अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर। बहुत थक गई हूँ मैं